बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको वेलकम करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा आप किस तरीके से ये जो है फेसबुक का लाइक बटन अगर आप प्रेस करते हैं तो इसमें एक साउंड आ जाता है। वो साउंड आप किस तरीके से बंद कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप इजीली इसको बंद कर सकते हैं, टर्न ऑफ कर सकते हैं। इसके लिए आपने वीडियो एंड तक देखना है। तो इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और अगर आपको फेसबुक के रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चैनल को विज़िट कर सकते हैं। सबसे पहले आपने फेसबुक को कर देना ओपन। जैसे आपकी फ़ेसबुक की आईडी यहाँ से ओपन होगा तो आपके यहाँ पे प्रोफाइल आइकन होगा, सेम में इसके साथ 3 लाइनें होंगी, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपने सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है और एक ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा लोडिंग कर रहा है, लोडिंग जैसे ये कंप्लीट होगा तो कुछ और जो है सेटिंग्स आ जाएंगे। तो वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिए। अब जो है दोस्तों ये वाला सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ये ऑप्शन आ चुका है। अब आपने क्लिक कर देना है मीडिया। ठीक है, मीडिया पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो ये ऑप्शन आपको मिल रहा है साउंड इन द ऐप। ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपको मिल रहा है। ठीक है, तो मैं ये वाला ऑप्शन इसको आपने क्या कर देना है, यहाँ पे आपने इसको कर देना है। ठीक है, क्लोज़। जैसे आप इसको पावर ऑफ यानी कि इस तरफ करेंगे, ये ग्रीन है तो ये थोड़ा वाइट डार्क वाइट बन गया है। इस तरीके से करेंगे तो ये साउंड आपका बंद हो जाएगा। इसी तरीके से ये आपकी जो लाइक की बटन है, यानी कि आप लाइक को प्रेस कर लेते हैं, दबा लेते हैं तो साउंड आ जाती है, वो साउंड बंद हो जाएगा। उम्मीद यही करूँगा कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। पाकिस्तान जिंदाबाद।